किसान और तोता सारा आम का जूस पी जाते हैं। फिर किसान तोते को मारता है। तोता डर के मारे एक पपीता का पेड़ लगाता है और बहुत सारा पानी डालता है। अब पेड़ बड़ा हो जाता है और फिर तोता पेड़ से पपीता तोड़कर ट्रैक्टर में भर कर ले आता है। किसान सारे पपीता खा जाता है, फिर भी पेट नहीं भरता। तो तोता किसान को उठाकर एक आम के बगीचे में पटक देता है। किसान मजे से आम खाता है और तोता रोने लगता है। कसर लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो